विश्व क्षय रोग दिवस 2025। आइए संकल्प लें कि टीबी मुक्त भारत बनाने में अपना योगदान देंगे। यदि टीबी के लक्षण नजर आए तो घबराएं नहीं, इलाज कराएं। टीबी के लक्षण: 2 हफ्ते से अधिक खांसी, खून के साथ खांसी, सीने में दर्द, वजन का घटना, भूख न लगना, शाम के समय तेज बुखार आना, रात में पसीना आना, थकान, गर्दन में सूजन। इनमें से कोई भी लक्षण नजर आए तो तुरंत चिकित्सक से सलाह लें। जागरूकता ही बचाव है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश द्वारा जनहित में जारी